हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको बताएंगे कि आप अपने Asus Zenfone Max में MIUI 9 को कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको MIUI 9 की रोम की फाइल को डाउनलोड करना पड़ेगा और उसे मेमोरी कार्ड में रखना पड़ेगा। इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये पड़ी है मेरे मेमोरी कार्ड में फाइल। और आप अपना बैकअप ले लें या फिर इसको मेमोरी कार्ड में बैकअप कर लें सब, क्योंकि आपके इंटरनल जो है वो डिलीट हो जाएगी। अपने फ़ोन को पावर ऑफ करना पड़ेगा आपको। पावर ऑफ हो जाने के बाद आपको फ़ोन को रिकवरी मोड में ओपन करना पड़ेगा। रिकवरी में जाने के लिए आपको वॉल्यूम डाउन और पावर बटन को 5 सेकंड के लिए प्रेस करना पड़ेगा, दोनों को एक साथ। Asus का लोगो आ गया, इसके बाद रिकवरी आपकी खुल जाएगी। TWRP रिकवरी आपको इंस्टॉल करनी पड़ेगी फ़ोन की, जिसकी वीडियो मैंने बना दी है। अगर आपने नहीं देखी तो प्लीज़ उसको भी देख लें। अब आपको वाइप में जाना पड़ेगा, जहाँ से आपको एडवांस वाइप ऑप्शन को खोलना पड़ेगा। वहाँ से जाकर के आप अपने सिस्टम को वाइप मतलब डिलीट फॉर्मेट मार सकते हैं। इससे आपके पुराने डाटा जो कुछ भी है वो सब चला जाएगा। वो एडवांस वाइप क्लिक करके आपको ये सिस्टम केज डेटा इंटरनल भी को मार दीजिए। अगर आपने बैकअप नहीं लिया तो उसको मत मारे, नहीं इंटरनल को मार दो तो बढ़िया रहता है। उससे आपका पूरा मोबाइल क्लीन हो जाएगा और जो नई रोम चढ़ेगी वो एकदम परफेक्ट तरीके से काम करेगी। तो चलिए इसको वाइप कर देते हैं। थोड़ा कैमरे का फोकस प्रॉब्लम कर रहा है। मेमोरी कार्ड को आपको बचाना पड़ेगा, नहीं तो आपकी रोम फाइल पे चली जाएगी। ये 5 सेकंड लेगा वाइप होने में, ज़्यादा से ज़्यादा। बैक पे चली जाएगी। अब आपको इंस्टॉल पे जाना पड़ेगा और सेलेक्ट स्टोरेज मेमोरी कार्ड ओके कर दीजिए। अब आपने जिस फोल्डर में रोम को डाउनलोड करके रखा है वहाँ उस फोल्डर में जाकर उस रोम को इंस्टॉल करना पड़ेगा। जैसे कि ये पड़ी है MIUI 9 वर्जन 5.1.1, इसको आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। इंस्टॉल होने में लगभग ये 2 से 3 मिनट ले सकती है, ज़्यादा से ज़्यादा, बस इससे ज़्यादा नहीं लेगी।